सूखी खांसी लगातार बनी रहने वाली। एक शोध किया गया था जो लगातार सूखी खांसी पर आधारित था। इसमें कुल 77 मरीज थे, ये सभी वयस्क थे। एक समूह को शहद और कॉफी दी गई जबकि दूसरे को केवल प्रेडनिसोन। जिस समूह को शहद और कॉफी दी गई उसमें एक हफ्ते में खांसी में 90% की कमी आई। प्रेडनिसोन ले रहे समूह में एक हफ्ते में खांसी केवल 20% घटी। यानी स्पष्ट था कि शहद और कॉफी का संयोजन कहीं अधिक प्रभावी था। अब इसे कैसे मिलाएं? 4 चम्मच शहद और 4 चम्मच छनी हुई कॉफी लें। इस अध्ययन में उपयोग की गई खुराक थी हर 8 घंटे में 1 चम्मच। और मैं ये इसलिए बता रहा हूं क्योंकि सच्चाई हमेशा जीतती है।